अगर आप 25,000 के अराउंड एक गेमिंग पीसी ढूंढ रहे थे तो आप एकदम सही वीडियो में आए हो। आज की वीडियो में बनाने वाला हूँ 25,000 रुपए में एक गेमिंग पीसी एंड 25,000 रुपए में आपका जो बिल्ड है वो कंप्लीट हो जाएगा। एंड इस पीसी के परफॉर्मेंस पे हम ज्यादा देने वाले हैं, लुक्स पे इतना ज्यादा ध्यान नहीं देंगे। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके ज्वाइन कर लो हमारी गेमिंग आर्मी को, क्योंकि इस तरह की वीडियोस हम लाते रहते हैं। एंड गाइस, ये वाला जो पीसी मैं बना रहा हूँ, ये बना रहा हूँ अबू हुजीफा के लिए, जो कि रहने वाले हैं वापी से। एंड अगर आप भी अपने लिए यही सेम पीसी या फिर कोई और पीसी बिल्ड करवाना चाहते हो ना, तो आप मुझे डायरेक्ट मेरी इंस्टाग्राम आईडी पे मैसेज कर सकते हो, जो कि यहाँ पे फ्लैश हो रही होगी, टेक कम्युनिटी इंडिया, या फिर डिस्क्रिप्शन में मैं इंस्टाग्राम आईडी डाल दूंगा, वहां से जाके आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो और अपने लिए मस्त एक नया नवेला पीसी बनवा सकते हो। हम ऑल ओवर इंडिया शिप करते हैं। अब ये जो 25,000 रुपए वाला बजट है ना भाई, इस वाले बजट के ऊपर मैंने देखा है यूट्यूब के ऊपर आपको ज्यादा वीडियोस नहीं देखने मिलती है। एंड हमारे चैनल पे भी इस बजट की काफी कम वीडियो थी, तो मैंने सोचा क्यों ना अभी लेटेस्ट प्राइजेस को लेकर एक 25,000 रुपए में एक ऐसा गेमिंग पीसी बनाया जाए जिसमें कि आपको अच्छी खासी रॉ परफॉर्मेंस तो मिले ही, साथ साथ में इसमें आप अच्छी खासी गेमिंग भी कर पाओ। एंड हाँ, इस पीसी में मैं जो भी पार्ट्स यूज करने वाला हूँ, सभी पार्ट्स की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगी। तो इन केस वीडियो देखने के बाद आपको ये वाला पीसी पसंद आ जाता है और आपके बजट में बैठता है, तो ये वाला पीसी आप अपने लिए सेम टू सेम बना सकते हो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से पार्ट्स को बाई करके। अब इस वाले पीसी में हमने यूज किया है एक Ryzen 3 3200G, जो कि एक APU है। अब भाई इस बजट पे रह के है ना, आप CPU GPU का कॉम्बो नहीं लगा पाओगे। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप एकदम सस्ता से सस्ता CPU लेते हो, जो कि इंटेल की तरफ से आता है i3-9100F, जो कि एक डिसेंट सा क्वाड कोर CPU है। अब अगर उसके साथ आप एक RX 570 पेयर करते हो, जो कि समझ लो कि एक बढ़िया ग्राफिक कार्ड है, 10 से 12 हज़ार रुपये में मिलता है। अब अगर आप इस वाले ग्राफिक कार्ड को और इस वाले CPU को भी पेयर करते हो ना, तो भाई 12 और वो 6 18 हज़ार रुपये का खाली आपका कॉम्बो आ जाएगा। तो बाकी सारी चीज़ें आप कहाँ से ले पाओगे 25,000 रुपये में? तो इसके लिए हमको यार मजबूरन इस वाले बिल्ड में APU यूज़ करना पड़ रहा है। अब ऐसा नहीं है कि भाई ये APU अच्छा परफॉर्म नहीं करता है। अगर आप GTA 5 जैसे गेम्स खेलना चाहते हो ना, तो ये APU भी काफ़ी अच्छा खासा परफॉर्म करता है। आपको मैं स्क्रीन पे बेंचमार्क शो कर रहा हूँ GTA 5 का, ये वाले APU से मैंने बेंचमार्क निकाला हुआ है। आप देख लो, ज़्यादातर टाइम ये 50 से 60 FPS आपको कंटिन्यू मेंटेन करके दे रहा है, जो कि एक APU के लिए काफ़ी अच्छी चीज़ है। एंड साथ साथ में ये APU लगाने का फ़ायदा ये है ना कि इसमें आपको 4 कोर एंड 4 थ्रेड्स देखने मिल जाते हैं। मतलब ये एक क्वाड कोर APU है। अगर आप फ्यूचर में चाहो, अगर आपके पास पैसे आ जाते हैं फ्यूचर में, ऐसा जरूरी नहीं है कि भाई आपके पास फ्यूचर में पैसे ही नहीं आएंगे एक बार आप पीसी बिल्ड कर लिए। और पीसी बिल्ड एक ऐसी चीज़ है ना, ट्रस्ट मी, मैं आपको सही बता रहा हूँ, अगर आपने एक बार गेमिंग पीसी बना लिया और आपको ऐसे लत लग गई ना भाई RGB या फिर परफॉर्मेंस की या फिर गेमिंग की ही, तो डेफिनेटली गाइज आप उस पर आगे इन्वेस्ट करते रहोगे। एग्जाम्पल के तौर पे आप किसी भी यूट्यूबर का पीसी ले लो, आपको पहले नॉर्मल पीसी दिखेगा, फिर धीरे धीरे उसमें अपग्रेड्स होते जाते हैं। तो ये वाले पीसी में फायदा यही है कि आपके पास अपग्रेड के लिए है ना एकदम ऐसे रास्ता खुला हुआ है। अब APU है, उसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप अपग्रेड नहीं कर पाओगे। आप बड़े ही प्यार से इसमें 1650 सुपर तक लगा सकते हो एंड उसके बाद भी बॉटलनेक का कोई इश्यू देखने नहीं मिलेगा। एंड मैंने 2200G के साथ एक बिल्ड किया था, मैंने उसमें 1650 सुपर पेयर किया था, बड़े ही प्यार से चल रहा था, अच्छे खासे FPS दे रहे थे। तो ये तो भाई 3200G है, उसका ओवरक्लॉक्ड वर्जन उससे और अच्छा परफॉर्म करता है। तो इसके लिए इस वाले बिल्ड में हमने 3200G लगाया है। अब इसकी प्राइस की बात करूँ तो ये 8,000 to 9,000 रुपीज मिल जाता है। इसमें आपको 3.6 गीगाहर्ट्ज की बेस क्लॉक मिल जाती है, अप टू 4 गीगाहर्ट्ज तक की यहाँ पे आपको बूस्ट क्लॉक देखने मिल जाती है, 6 MB की इसमें L3 कैश देखने मिल जाती है। एंड साथ साथ में ये सपोर्ट करता है 2933 मेगाहर्ट्ज वाले रैम को। अब मेन चीज तो बताना भूल ही गया, इसमें जो वेगा 8 आपको मिलता है ना, उसकी वजह से आपको अलग से ग्राफिक कार्ड लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी फिलहाल के लिए, ठीक है। बट अगर आपको फ्यूचर में अपना गेमिंग एक्सपीरियंस है वो यहां से यहां लेके जाना है, जो बीच का गैप है ना, इसको भरने के लिए आपको नोट की जरूरत पड़ेगी। तो अगर आपके पास फ्यूचर में कैश आ जाते हैं तो आप इस गैप को भर सकते हो, और तो आप इस गैप को भर सकते हो, नीचे कहाँ ला रहा हो, तो इस गैप को भर के आप अच्छी खासी गेमिंग कर सकते हो। अगर आप फ्यूचर में 1650 सुपर लगा देते हो, 15,000 आपके पास आ जाता है, या फिर अगर 15 नहीं आपके पास 12,000 भी आता है, आप एक RX 570 लगा देते हो, तो आपका जो गेमिंग एक्सपीरियंस है वो नेक्स्ट लेवल चला जाएगा। मतलब मॉडर्न AAA टाइटल्स में एकदम प्यार से आप 60 FPS पे अच्छी खासी गेमिंग कर पाओगे, समझ रहे हो। अब मदरबोर्ड के लिए मैंने यूज किया है कि A320 मदरबोर्ड MSI की तरफ से। अब आप लोगों ने ज्यादातर देखा होगा कि भाई मैं ज्यादातर यार ये MSI का यही वाला A320 यूज करता हूँ, प्रो मैक्स मदरबोर्ड। ये वाला क्यों यूज करता हूँ? क्योंकि ये तो एक सस्ते में मिल जाता है, दूसरा ये कि इसमें M.2 का स्लॉट भी मिल जाता है। M.2 SSD आप फ्यूचर में लगा सकते हो अगर आपके पास पैसे आते हैं, क्योंकि M.2 SSD में आपको रीड एंड राइट स्पीड जो मिलती है ना, वो थोड़ा सा ज्यादा मिलती है। एंड इस वाले मदरबोर्ड में आपको 2 रैम स्लॉट देखने मिल जाते हैं। एंड साथ साथ में भाई एक अच्छी चीज बताता हूँ,
A320 होने के बावजूद भी इसके बायोस में आप अपने CPU को ओवरक्लॉक कर सकते हो। हालांकि आई नो A320 में अच्छे VRM सेक्शन नहीं है, बट अगर आप एक ऐसा केस ले रहे हो जिसमें एयर फ्लो अच्छा है या फिर आपका सिस्टम कूल रन कर रहा है, तो आप थोड़ी बहुत ट्यूनिंग तो यार कर ही सकते हो ना। बाकी आप लोग खुद समझदार हो यार, ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है। तो ये वाला जो मदरबोर्ड है एक एंट्री लेवल मदरबोर्ड है A320 चिपसेट का। अब इसकी प्राइस की बात करूँ तो जैसा कि मैंने आपको कहा, ये मदरबोर्ड यार काफ़ी सस्ते में मिल जाता है। आपको ये 4500 से लेके 5000 रुपए में मिल जाएगा। इसकी भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में डाल दूंगा। अमेजोन की भाई प्राइसेस है ना, फ्लक्चुएट होती रहती है, तो एक बार जाके आप चेक कर लेना। अब बजट बिल्ड है तो भाई फिलहाल के लिए हम 8GB की सिंगल स्टिक यूज करेंगे, क्योंकि हमारा जो बजट है वो 25,000 रुपीज में पूरा पीसी चाहिए। तो यार जितनी बड़ी चादर हो ना उतना ही बड़ा पाँव फैलाना चाहिए, नहीं तो पता है पाँव आपका बाहर निकल जाएगा, उसके बाद आपको कड़ाके की ठंडी लगेगी। वैसे ठंडी का मौसम आ गया है। अब अगर इसी मदरबोर्ड में हमें 4 रैम स्लॉट देखने मिल जाता तो मैं 4GB की 2 स्टिक यूज करता, क्योंकि इस वाले मदरबोर्ड में 2 रैम स्लॉट है, तो इसके लिए हमने भाई 8GB की सिंगल स्टिक लगाई है, ताकि फ्यूचर में आपके पास एक स्लॉट खाली रहे एंड फ्यूचर में अगर आप चाहो तो 8GB की और स्टिक उसमें लगा सको और उसके बाद 16GB का मस्त ऐसे मजा उठा सको। अब ये वाला जो रैम है ये आता है XPG की तरफ से 3000 मेगाहर्ट्ज वाला रैम है। फिलहाल ये रैम काफी सही डील में मिल रहा है, अमेजोन के ऊपर 2600 रुपए में मिल रहा है। एंड 3000 मेगाहर्ट्ज वाले रैम के लिए 8GB की सिंगल स्टिक भाई आराम से आप 2600 रुपए मस्त पे करके ले सकते हो इसको। अब स्टोरेज के लिए मैंने यहाँ पे यूज किया है WD का हार्ड ड्राइव, जो कि 70 to 100 RPM वाला हार्ड ड्राइव है। फिलहाल ये वाला हार्ड ड्राइव आपको अमेजोन के ऊपर 3000 से लेके 3100 रुपीज में मिल रहा है, तो यार आराम से जाके खरीद लो। SSD हम नहीं लगाएंगे, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, वो चद्दर छोटा पाँव बड़ा है, तो उसकी वजह से हम भाई SSD नहीं लगा पाएंगे फिलहाल। बट अगर आपके पास पैसे हैं या फिर आप 2000 और 2500 एक्स्ट्रा इन्वेस्ट कर सकते हो, तो मैं आपको डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा कि आप एक SSD ले लेना। भले ये वाला बिल्ड आपको फिर 27,000 के आसपास चला जाएगा, बट SSD लगाने के बाद आपको जो परफॉर्मेंस मिलती है ना, वो चुम्मेश्वरी मिलती है। तो यार एक 240GB का SSD जरूर लगा लेना और उसके ऊपर अपनी विंडोज इंस्टॉल कर लेना, ताकि आपको परफॉर्मेंस थोड़ी सी और अच्छी मिल जाए। बट इस वाले बिल्ड में हमको भाई बजट में रहकर भाई पूरा बिल्ड तैयार करना है, तो इसके लिए 1 TB की हार्ड ड्राइव यूज करेंगे। एंड इसमें मैंने 3 पार्टीशन क्रिएट किया है। एक 200GB का मैंने यहाँ पे क्रिएट कर दिया है C ड्राइव, बाकी मैंने 400 GB के 2 पार्टीशन कर दिए हैं। एक पार्टीशन में आप गेम्स वेम्स रख सकते हो, एक में मूवीज रख सकते हो। अब मूवीज का मतलब भाई नॉर्मल मूवीज भी होता है यार, साउथ इंडियन मूवीज, बॉलीवुड मूवीज। कुछ असली लोग हैं जो कि गलत मतलब निकाल लेते हैं, तो भाई कंट्रोल। अब PSU के लिए यहाँ पे मैंने लिया है एनटेक की तरफ से आने वाला PSU, जो कि 80+ रेटिंग के साथ आता है। इस वाले PSU में जो सबसे बढ़िया चीज मुझे लगी ना, वो यहाँ पे आपको फ्लैट केबल्स मिल जाते हैं ब्लैक कलर के, जो कि यार अगर आप कोई ब्लैक कलर का कैबिनेट यूज कर रहे हो ना, तो ओवरऑल केबल मैनेजमेंट काफी अच्छे से कर सकते हो। मतलब आपको ज्यादा केबल्स वेबल्स नजर नहीं आएंगे। एंड साथ में ये वाले PSU में सारे ब्रीडेड केबल्स देखने मिल जाते हैं। बिल्ड क्वालिटी भी काफी ठीक ठाक लगी इस वाले PSU के मुझे पर्सनली। एंड इस PSU के साथ जो आपको पावर केबल मिलता है ना, वैसे पावर केबल की बात मैं ज्यादा करता नहीं वीडियो में, बट इसके साथ जो आपको पावर केबल मिला है वो काफी बढ़िया सॉलिड पावर केबल देखने मिला है। मतलब उसको ऐसे देखने के बाद ऐसा लगता है कि भाई सालों साल चलेगा। तो अगर आप एक 450 वोट का PSU ढूंढ रहे थे बजट में रहकर, तो आप डेफिनेटली इस वाले PSU को चेकआउट करना। नीचे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगी। प्राइस की बात करूं तो यार ये वाला PSU आपको 3000 के अंदर ही देखने मिल जाता है। अब लास्ट में कैबिनेट के लिए मैंने यूज किया यहाँ पे एंटी स्पोर्ट्स का ICE 120 AG, जो कि अभी लेटेस्ट कैबिनेट है। एंड ट्रस्ट मी गाइज, जब से ये वाला कैबिनेट मार्केट में आया ना, इस वाले कैबिनेट के साथ मैं ऑलरेडी 4 बिल्ड कर चुका हूं। 2 PC मैंने डिलीवर भी कर दिए हैं और 2 PC आज मैं डिलीवर करने वाला हूं, जो कि यहाँ पे सामने ही रखा है, आपको वीडियो में दिखा दूंगा। तो यार काफी बढ़िया केस है। अब ये वाला केस यार काफी सस्ते मिल जाता है, आपको अराउंड 2000 रुपये मिल जाता है। 2000 रुपये में आपको इतनी लंबी फीचर्स ऑफर करता है, इतनी बड़ी लिस्ट। अब फीचर्स में आपको गिनवा देता हूँ। पहले तो इसमें आपको फ्रंट में डेजलिंग लाइट इफेक्ट देखने मिल जाता है। फ्रंट में ही आपको गेमिंग अल्टीमेट का एक लोगो दिखा हुआ मिल जाएगा। एंड ऊपर की तरफ आपको यहाँ पे एंटी स्पोर्ट्स की बैजिंग मिल जाएगी। तो ओवरऑल फ्रंट लुक भी काफी डिसेंट है। साइड में आपको आर्केलिक पैनल देखने मिल जाता है। केस के अंदर आपको PSU श्राउड देखने मिल जाता है। अच्छा खासा पीछे की तरफ आप केबल मैनेजमेंट कर सकते हो। साथ में कूलिंग को थोड़ा सा और बढ़ाने के लिए 120 mm का यहाँ पे हमको नॉर्मल फैन देखने मिलता है, जो कि यार काफी साइलेंट फैन है एंड आपके सिस्टम को कूल्ड रखने में काफी हेल्पफुल है। और इस वाले केस के अंदर आपको हार्ड डिस्क रखने के लिए हार्ड डिस्क ट्रे भी देखने मिल जाता है, जिसको निकाल के आप अपनी हार्ड डिस्क को माउंट करके फिर से भाई लगा सकते हो अंदर। तो ओवरऑल ये वाला केस पर्सनली मुझे काफी पसंद आया। मैंने किसी वीडियो में आप लोगों से पूछा भी था कि इस वाले केस का आपको रिव्यू चाहिए, तो यार काफी सारे जन ने हाँ कहा, काफी सारे जन ने ना कहा। तो मेजोरिटी ऑफ लोगों ने हाँ ही कहा है। तो डेफिनेटली एक वीडियो आपको चैनल पे देखने मिलेगी इस वाले केस की डिटेल्ड रिव्यू वीडियो। तो अगर आप वो वाली वीडियो मिस नहीं करना चाहते हो तो भाई सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना।
और जो बेल नोटिफिकेशन आइकन है वो घंटा उसको ऑल पे रख के जाना, ताकि यार आप वो वाली क्या कोई भी वीडियो मिस ना कर पाओ। एंड इसी केस के साथ जो हमारा बिल्ड है वो हो जाता है कंप्लीट। तो बस गाइस आज की वीडियो में इतना ही था। आई होप आपको वीडियो पसंद आई है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर देना। एम करते हैं आज की वीडियो पे 5000 लाइक्स का। आई नो थोड़ी सी ज्यादा है, बट यार आप लोग आराम से हंसते खेलते पूरा करवा सकते हो। तो बस वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए यार दिल से शुक्रिया, और मैं मिलूंगा अपने नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन सी यू।